बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा प्यार भरा सलाम तमाम देखने वालों को। आई होप कि आप सब ठीक ठाक फिट फाट होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक ठाक फिट फाट हूँ अपने खूबसूरत गाँव में। तो तुसा भी हंसते रहो तो वसते रहो। इसी नेक दुआ के साथ आज की वीडियो का आगाज़ करता हूँ। तो चलो आज की रूटीन में शेयर करता हूँ आपसे। ये सुबह सुबह खरगोश निकले हुए हैं आज बैर। मैंने कहा दिखा दूँ, काफ़ी दिन हो गए थे। ये देखो माशाल्लाह, माशाल्लाह कितने प्यारे लग रहे हैं। ये देखो खेत में ये अब अपनी खुराक तलाश कर रहे हैं माशाल्लाह। ये देखो इन्हें पता चल गया है कि हमारी वीडियो बन रही है लगता है। ये हमारी मुर्गियां हैं माशाल्लाह। ये बताया था ना मैंने। तो ये मुर्गियां हैं, वो हमारी दो मुर्गियां एक साथ, उनका बच्चा है। ये हमारी बकरियां खड़ी हैं माशाल्लाह। अब मैं ना आज शहर जाने लगा हूँ, वहाँ एक काम के सिलसिले से। तो चलो अब शहर चलता हूँ, तो वहाँ चलकर दिखाता हूँ आपको काम। यहाँ काम पर मैं पहुँच आया हूँ। यहाँ लेबर लगी हुई है, शटरिंग का काम करवा रहा है यहाँ। शुरू करवाया हुआ है हमने। अब ऊपर चढ़ते हैं। आ रखो है। कुछ इनके ऊपर लगनी है शटरिंग। अब ये वलियां लगी हुई हैं, मजीद ये काम कर रहे हैं भाई। ये काम हो रहा है। ये अब इनके नीचे अब वलियां लगेंगी, तो ऊपर इनके फटियां लगेंगी इस तरह, फिर ये मुकम्मल हो जाएगी। ये वॉशरूम बना हुआ है, ये वॉशरूम की शटरिंग होने लगी है। अब ये साथ कमरा है, इसकी भी अजान आ रही थी पहले। तो अब ये दिखाता हूँ आपको। ये वेंटिलेशन है, ये हवा किधर छोड़ा है, वेंटिलेशन। ये भी कमरा है, इसकी भी शटरिंग लग रही है। ये किचन बनी हुई है। ये किचन, ये किचन है। यहाँ से सीढ़ियाँ ऊपर जा रही हैं। ये बना रहा है भाई, पौधे निशान लगा रहा है। अब ये 12 फुट है तकरीबन। ये काम दिखाया। अब मैं जा रहा हूँ जहाँ काम हो रहा है। एक दूसरी साइड पे भी काम हो रहा है। इधर भी काम कर रहे हैं मजदूर, ऊपर लगे हुए हैं। ये इधर भी सीढ़ी बना रहे हैं, पौधे भाई बना रहे हैं। अब पौधे बना रहे हैं भाई। नया घर बनाया अभी, ये घर बनाया है। ये देखें कितना खूबसूरत लग रहा है ये मंजर। काम सही हो रहा है, जबरदस्त। ऊपर से आसमान से माल आ रहा है, नीचे आसमान भाई दे रहे हैं। दस से यार सारा कैमरे उत्ते पै गया है।
कैमरे तो चाहिए, कैमरे तो बैठ। ये साथ ना तलाएं, बारिशों का पानी जमा हुआ है इधर। चलो अब वापस चलते हैं शहर से। अब मैं वापस आ चुका हूँ, तो इसी के साथ आज की वीडियो का अख्ताम करता हूँ। वीडियो मेरी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मेरी हर नए वीडियो आने वाली का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलता रहे। इसी के साथ दीजिए अपने भाई शकील अहमद को इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।